पंचकर्म की एक सक्सेस स्टोरी के साथ। मैम का एक्सपीरियंस उनके द्वारा जानेंगे। मैम, जब आप मेरे पास आए थे तो क्या कंप्लेंट लेके आए थे? मुझे बहुत खांसी थी, जिसके लिए मैं ट्रीटमेंट 1-1.5 महीने से ले रही थी। मतलब मैंने एलोपैथी की 2 बार एंटीबायोटिक ले ली थी और फिर भी नहीं जा रहा था, और मतलब घर के भी इलाज कर लिए थे 1-1.5 महीने, बट कुछ भी असर नहीं हुआ। बट ये लेने से मुझे 1 हफ्ते में, मतलब 4-5 दिन में ही फ़र्क हो गया था, और 7 दिन में तो एकदम ही बंद हो गई थी। मतलब एक और कोविड के बाद आपको खांसी स्टार्ट हुई थी ना, मार्च से? नहीं मैम, 1-1.5 महीने अभी बीच स्टार्ट हुई में। थी। कोविड आपको मार्च में हुआ हाँ, था? हाँ। ओके मैम। इसके अलावा और क्या तकलीफ लेके आए थे उस समय आपने जो जो मुझे बताई थी? मेरे को हेयर फॉल होता था, मुझे बीपी हाई लो होता था। जैसे अगर मैंने किसी दिन फास्ट, मंडे में यूजुअली फास्ट करती हूँ, तो नेक्स्ट डे मुझे एकदम से घबराहट होती थी कि मुझे ऐसे लगता था, सुबह मैं लेट ही जाती थी, जब तक मैं कुछ खाती नहीं थी मैं उठ के नहीं काम कर पाती थी। पाल्पिटेशन होते हाँ, थे? पैल्पिटेशन होते थे कि घबराहट एकदम से, सर में सिर फ्लिकर दर्द? होता था, और चक्कर आते थे मुझे। और थायराइड आपको पहले से मेरे ही को है? थायराइड 15-20 साल से है। ठीक है। खांसी तो अपन ने 7-8 दिन की मेडिसिन में आपको पूरी तरह ठीक हो गई थी। हाँ, मैंने आपको बस्ती भी दी थी ना? हाँ बस्ती दी थी, बस और टैबलेट्स दी थी। बस्ती से जल्दी हो गया जल्दी था, रिलीफ 2 हो। दिन 1 दिन में ही फर्क दिखने लग गया था। ठीक है।